ভারতীয় মৌসুম ভবন সুরে যে আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সে এক নজরে জেনে নেওয়া যায় अगर हम बात करें हाइलाइट्स की तो अभी मुख्य जोन जो है वर्षा का आने वाले सात दिनों में जो पूर्वोत्तर के राज्य और उपमहालय पश्चिम बंगाल रहने वाला है और बात करें हैवी रेनफॉल की तो उप मालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम में नौ और दस तारीख को अरुणाचल प्रदेश आसाम मेघालय नागालैंड मणिपुर मुजिम तिपुर बारह से पंद्रह के बीच में जो है अच्छा खासा स्पेल रह सकता है इसके अलावा दूसरा पॉइंट ये कि भारी वर्षा का स्पेल जो है पूर्वी भारत प्रादीपी भारत है उसमें आने वाले चार से पांच दिनों में बना रह सकता है अगर हम बात करें पिछले चौबीस घंटे की तो डिप्रेशन के प्रभाव में सौराष्ट्र और में बैरिय पर पंद्रह सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा देखने को मिली है इसके अलावा मेघालय में भी पंद्रह सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा मिली है इसके अलावा भारी वर्षा की बात करें तो डिप्रेशन के प्रभाव में राजस्थान में भारी वर्षा दर्ज की गई इसके अलावा हिमाचल प्रदेश पूर्वी उत्तर प्रदेश पूर्वी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बिहार हिमाचल प्रदेश मणिपुर त्रिपुरा गुजरात और तमिलनाडु तेलंगाना के साथ साथ तटीय आंध्र प्रदेश में भारी वर्षा दर्ज की गई अगर बात करें चुनाव स्थितियों की तो कल का जो डीप डिप्रेशन था आज मध्य रात्रि में कमजोर होकर के डिप्रेशन में बदल गया था अवधाव में और इसके बाद अगर अभी की साढ़े आठ बजे सुबह की बात करें नौ तारीख की तो अभी वो दक्षिण पूर्वी पाकिस्तान डिप्रेशन के रूप में देखा जा रहा है और ये धीरे धीरे जो है दक्षिण पश्चिम दिशा में गति करते हुए दक्षिण पाकिस्तान से होते हुए ये ये और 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 कमजोर हो सकता के में आने वाले में सकता है है वाले क्षेत्र में में आने घंटे बदल इसके बाद उत्तर पूर्वी अरब सागर में भी इमर्ज हो सकता है मतलब जा सकता है और उसके बाद लगभग पश्चिम दिशा में गति कर सकता है उसके आने वाले चौबीस घंटे में इस चित्र में हमने काले रंग से दिखाया वो पिछला ट्रैक है और जो लाल रंग से दिखा रहे हैं वो आने वाला ट्रैक है तो आप देख सकते हैं सिस्टम जो है दक्षिणी पूर्वी पाकिस्तान और उसके आसपास देखा जा रहा है अगर हम बात करें मानसून ट्रफ की तो मानसून अभी उसका पश्चिमी जो है दक्षिण में है और उत्तरी लगभग सामान्य स्थिति के आसपास है बाकी के सिस्टम की बात करें तो दक्षिणी उड़ीसा और उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में एक सर्कुलेशन है इसके अलावा एक पूर्वी बिहार के आसपास एक सर्कुलेशन है और वहीं पर एक लाइन भी है और इसके अलावा एक सर्कुलेशन जो है गल्फ ऑफ मनार में है और एक दक्षिण कर्नाटक से गल्फ ऑफ मनार तक एक लाइन भी देखी जा रही है अगर हम बात करें आने वाले सात दिनों के वेदर की तो कोई खास वेदर आने वाले सात दिनों में नहीं है हमने बताया पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर के राज्यों में वैधर रह सकता है इसके अलावा उड़ीसा में भी में भारी से अति वर्षा इसी दौरान देखने को मिल सकती है हम बात करेंगे पहले दिन की की तारीख बात करें तो आज भारी वर्षा डिप्रेशन के प्रभाव में कच्छ में रह सकती है इसके अलावा गुजरात में ठंड स्तरों के साथ हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा कई स्थानों पर जारी रह सकती है इसके अलावा बात करें बाकी क्षेत्रों की तो वो बिहार उम्मीद पश्चिम बंगाल पूर्वोत्तर के राज्य इसके अलावा छत्तीसगढ़ तेलंगाना तटीय आंध्र प्रदेश दक्षिणी कर्नाटक तटीय कर्नाटक और केरला और तमिलनाडु यहाँ पर भारी वर्षा देखे जाने की संभावना है अंडमान निकोबार समूह में भारी वर्षा हो सकती है ऑरेंज की बांधने और उपनाली पश्चिम बंगाल और सिक्किम के लिए जारी की गई है कल की बात करें तो कल दस तारीख को भी उपनाली पश्चिम बंगाल और सिक्किम में ऑरेंज की बांधने के साथ वेरी रेनफॉल होने की संभावना है बिहार में भारी वर्षा जारी रह सकती है पूर्वी मध्य प्रदेश ओडिशा छत्तीसगढ़ तटी आंध्र प्रदेश तेलंगाना कर्नाटक तमिलनाडु और केरला यहाँ पर भारी वर्षा देखे जाने की संभावना है इसके अलावा अंडमान निकोबार समूह में भारी वर्षा बनी रहेगी ग्यारह तारीख की बात करें तो ओडिशा में ऑरेंज की बांधने वहाँ पर है खासतौर से दक्षिण उड़ीसा में होने की संभावना है छत्तीसगढ़ के साथ साथ विदर्भ तेलंगाना इंटीरियर महाराष्ट्र इंटीरियर कर्नाटक और तटीय आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में भारी वर्षा होने की संभावना है पूर्वोत्तर के राज्यों में और पश्चिम बंगाल में भारी वर्षा रह सकती है अंडमान निकोबार में भी भारी वर्षा बने रहने की संभावना है डेफोर की बात करें तो पूर्वोत्तर राज्यों में वर्षा का परिमाण बढ़ेगा और वहाँ पर रेनफॉल प्रदेश आसाम मेघालय नागालैंड मणिपुर त्रिपुरा में हो सकती है उपनवाली पश्चिम बंगाल में भारी वर्षा बिहार उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के साथ साथ उड़ीसा छत्तीसगढ़ तटीय आंध्र प्रदेश तेलंगाना विदर्भा और इसके अलावा इंटीरियर कर्नाटक में भारी वर्षा हो सकती है बात करेंगे तेरह तारीख की तेरह तारीख को भी इस पहल पूर्व उत्तर राज्यों में बना रहेगा और की बानिंग है इसके अलावा उपनाली पश्चिम बंगाल में भारी वर्षा देखे जाने की संभावना है पहाड़ों पर खासतौर से जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में एक बार फिर से भारी वर्षा तेरह तारीख से शुरुआत होने की संभावना है बात करेंगे बाकी क्षेत्रों की तो अगर हम बात करें इंटीरियर महाराष्ट्र की तो इंटीरियर महाराष्ट्र में भारी वर्षा होने की संभावना है छत्तीसगढ़ तेलंगाना तटीय आंध्र प्रदेश और इंटीरियर कर्नाटक में भारी वर्षा होने की संभावना तेरह तारीख को दिखाई देती है अगर चौदह तारीख की बात करें तो उत्तराखंड में भारी वर्षा बनी रहेगी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में भी हल्के से मध्यम स्तर की की वर्षा देखे जाने संभावना है लेकिन पूर्वोत्तर के राज्य और बंगाल में, में भारी वर्षा चौदह तारीख को भी बने रहने की संभावना है अगर हम बात करें महाराष्ट्र और उसके आसपास के क्षेत्रों की तो महाराष्ट्र के साथ साथ तेलंगाना और उत्तरी इंडिया कर्नाटक में भारी वर्षा का स्पेल चौदह तारीख को भी बना रहेगा जो की पंद्रह तारीख को भी बने रह सकता है पूर्वी उत्तर प्रदेश पूर्वोत्तर के राज्य पश्चिम बंगाल में पंद्रह तारीख को भी भारी वर्षा देखे जाने की संभावना है पहाड़ों पर जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा संभावित है नमस्कार